Hello. Very good morning to all my dear students. I would like to welcome you all in this science lecture. So you know that in our previous lecture we have discussed about the image formed by spherical mirror using ray diagrams. And in that image formation part we studied about the standard incident rays. Means we already take the four example, the four standard incident ray to form an image. Let us quickly revise. The first example of the standard incident ray, let me show you by the annotation. The first incident ray traveling parallel to the principal axis. This is the principal axis. And after the reflection, it will pass through the focus F. The first case, okay? Second case. In the second case of the standard incident ray, your incident ray pass through the focus F. And after incidenting on the concave mirror, it will reflect back parallel to the principal axis. Third case, when the incident ray passing through the center of curvature C. Okay? Passing through the center of curvature C. And after incidenting on the reflective surface of concave mirror, it will reflect back on the same path. And I already told you the reason. Because the angle between normal and the incident ray is zero. That is why the reflected angle is also zero. And because of this, the incident ray and the reflected ray lies on the same plane. Fourth example, when incident ray incidenting on the pole P ke upar wo incident ho raha hai, okay, and make a certain angle like angle I. So after the reflection, it will make the same angle and reflect back on the same medium. Okay, suppose if the incidence angle is 10, then the reflected angle will be 10. If it is 30, then the reflected angle is 30. Each and every time, the law of reflection is followed. Angle of incidence is always equal to angle of reflection. At that point, we ended our lecture. Now, starting in today's lecture, the real image formation by concave mirror. Our previous lecture is about the standard incident ray, and in today's lecture we will discuss how the image will form. I already told you that for the image formation, two reflected rays should be meet. Do reflected rays ek dusre ko milne chahiye. And two reflected rays should be meet each other after the reflection. Okay, so that two reflected rays, we will take any of these two. Matlab, in char example mein se, hum koi bhi do example leke, apne image ko form kar sakte hain. Okay, so first of all, I will take this figure. See, this is the basic figure. I will explain you by the animation. Okay, so this is a concave mirror placed in front of an object. This A and B is your object. Okay? The first case that I will take is the incident ray passing parallel to the principal axis. Means this ray passing parallel to the principal axis. And after the reflection, it will pass through the focus F. See here. It will pass through the focus F. Means the first case that I will take of standard incident ray is parallel to the principal axis. So this will be my first reflected ray. Second reflected ray is, I am taking the second case of incident ray, I will take it from the center of curvature. क्योंकि मुझे इसी रहेगा ही. Center of curvature में से अगर मैं मेरे incident ray को pass करवाता हूँ, then I will know
कि आफ्टर द रिफ्लेक्शन द डायरेक्शन ऑफ द रिफ्लेक्टेड रे इज सेम. ओके, सो दिस इज माय सेकंड केस ऑफ इंसिडेंट रे एंड ऑन द सेम पाथ द रे विल रिफ्लेक्ट बैक. सो एट द इंटरसेक्शन ऑफ दिस टू रे, लेट मी शो यू बाय द अनदर कलर. This is my first reflected ray and this is my second reflected ray. Okay, they both meet each other at this point that you are seeing. Okay, yahan pe aapko milenge and at that point means at this point I will get my image. Okay, understood or not? Now after understanding this much content, I will explain you by the simulation. Simulation ko samajhne se pehle terminology ko samajhna zaruri hai concave mirror ki. What is the terminology? This is MN means the concave mirror. Pole P, center of the mirror. Focus F and center of curvature C. Okay? Chaliye. Okay, now here on your screen the simulation software is there. First of all I will take mirror, I will take concave mirror. Okay, chaliye, let me adjust the focal length. Okay, chaliye, so now the student, whatever you are seeing, that this is concave mirror. Okay, this is which type of mirror? Concave mirror. Okay, now it is visible. Okay, chali, very good. This is my concave mirror. Okay, now this point is pole P. This line is my principal axis. I am telling you the notations about the notations, right? Pole P, principal axis, and this is your focus F, point F. Means यहाँ पे आपका point F है, यहाँ पे लिखा नहीं गया, लेकिन keep in mind this is your focus F. Okay? This 2F, sir, what is this 2F? 2F is nothing, but this is the center of curvature. Means, this point is center of curvature C. See, this is not indicated in this diagram, but we will take for the reference this line as a center of curvature C. Okay? Now, what I will do, just see it. I will put object, position of object. मैं ऑब्जेक्ट को पुट करता हूँ, वेट अ सेकेंड, मैं ऑब्जेक्ट को पुट करता हूँ यहाँ पे. नाउ लेट मी टेल यू, दिस इज माय ऑब्जेक्ट, ये मेरा ऑब्जेक्ट है. ओके, एंड फ्रॉम दिस ऑब्जेक्ट दिस इज द फर्स्ट इंसिडेंट रे पैरेलल टू द प्रिंसिपल एक्सिस. After the reflection, it will pass through the focus F. Any guesses? Focus F में से ये pass हुआ. After passing through the focus F, reflected ray आपको मिल गया? Yes or no? Reflection, ये हो गया मेरा reflected ray. Okay? Second reflected ray. This is my first reflected ray. ये पीले कलर का आपका पहला reflected ray है. Now I will take the another case, क्योंकि I need two reflected rays for image formation. Two reflected rays should meet each other to form an image. So this will be my white color line will be my second case. So that second incident ray incidenting on the pole P. कहाँ पे वो incident कर रहा है? Pole P के ऊपर. दिखाई दिया सभी को?
दिस इंसिडेंट रे वाइट लाइन इंसिडेंटिंग ऑन द पोल पी, यहाँ पे क्या है पोल पी, एंड आफ्टर द रिफ्लेक्शन मेकिंग अ एग्जैक्ट सेम एंगल इट विल रिफ्लेक्ट बैक. ओके, एंड द टू रेज, टू रिफ्लेक्टेड, यानी कि ये पहला वाला और ये दूसरा वाला जो एक दूसरे को मिलते हैं, जहां पे एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगे, एट दैट पॉइंट आई विल गेट माय इमेज, आई विल गेट माय इमेज. सो सी दिस ग्रीन कलर लाइन, द ग्रीन कलर एरो इज माय इमेज. समझ में आया सभी को? दिस ग्रीन कलर इमेज, सॉरी दिस ग्रीन कलर एरो इज माय इमेज. नाउ सी वेयर यू पुट योर ऑब्जेक्ट, दिस पॉइंट पोजिशन ऑफ ऑब्जेक्ट आपकी कहाँ पे है, बियॉन्ड सी, यानी कि सी के पीछे, ये जो पॉइंट है आपका ये वाला, ठीक है, ये वाले पॉइंट के पीछे आपने ऑब्जेक्ट को रखा, यानी कि बियॉन्ड सी आपकी ऑब्जेक्ट की पोजिशन है. एंड आफ्टर द रिफ्लेक्शन वॉट इज योर, आफ्टर द रिफ्लेक्शन यू विल गेट योर इमेज इन बिटवीन दिस टू एफ, और ये टू एफ नहीं है बेटा, ये क्या है सी है, क्या है सेंटर ऑफ कर्वेचर की लाइन है. सो इन बिटवीन दिस, इन दोनों के बीच में आपको ये इमेज कहीं पे मिली, ठीक है. सो व्हाट इज योर पोजीशन ऑफ इमेज इन बिटवीन एफ एंड सी, मींस इन बिटवीन फोकस एंड सेंटर ऑफ कर्वेचर आई विल गेट माय इमेज. समझ में आया सभी को? तो एक जादू देखिएगा, मैं इसको आगे पीछे करूंगा, जैसे मेरे ऑब्जेक्ट को देखना, मैं चेंज कर रहा हूँ, ऑब्जेक्ट को मैं ला रहा हूँ 2F के ऊपर, समझो ऑब्जेक्ट को मैं ला रहा हूँ 2F के ऊपर, ला दिया. देखो ऑब्जेक्ट पहले कहाँ पे था, बियॉन्ड 2F, मतलब सी के पीछे, सी के उस पार मेरा ऑब्जेक्ट था, अभी सी के ऊपर में मेरा ऑब्जेक्ट, मैं मेरे ऑब्जेक्ट को ला रहा हूँ, डन. तो देखो मेरी इमेज कहाँ पे बनी, वो भी सी पे बनी. सेकंड केस, जब आपने ऑब्जेक्ट को प्लेस किया था कहाँ पे, बियॉन्ड सी, यानी कि सी के बियॉन्ड में आपने प्लेस किया था ऑब्जेक्ट को, तो आपको इमेज कहाँ पे मिल रही थी, सी हियर एफ और 2F, यानी कि सेंटर ऑफ 2F, यानी कि हम 2F नहीं ले रहे इसे, हम क्या ले रहे इसको, सी, ठीक है, सी अपने दिमाग में रखिएगा 2F की जगह पे. तो मुझे इमेज कहाँ पे मिल रही है, इन बिटवीन एफ एंड सी. ओके, व्हेन आई पुट माय ऑब्जेक्ट बियॉन्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर, देन आई विल गेट माय इमेज ऑन द इन बिटवीन एफ एंड सी. ओके, और देखो इसमें आपकी इमेज जो है, यहां पे मेरा ऑब्जेक्ट इस पोजीशन में पड़ा है, ओके, लेकिन मुझे यहां जो इसकी इमेज मिली वो मुझे तो ऐसे मिली, तो ये इमेज को मैं कैसे कहूंगा, उल्टी, उल्टी यानी कि इन्वर्टेड. तो मुझे यहां पे इमेज कैसे मिलेगी, इन्वर्टेड, जो ऑब्जेक्ट रखा है उससे उल्टी इमेज मिलेगी. और देखो एक चीज यहां पे दो रिफ्लेक्टेड रेज एक दूसरे को असल में मिल रहे हैं, दो रिफ्लेक्टेड रेज एक दूसरे को रियल सेंस में मिल रहे हैं, मींस दे बोथ आर इंटरसेक्टिंग ईच अदर. सो द इमेज नेचर इज रियल, इमेज आपको कैसे दिखाई दे रही है, रियल इमेज दिखाई दे रही है, और रियल साथ साथ में इन्वर्टेड भी, रियल एंड इन्वर्टेड. ओके, सो दिस इज द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ इमेज. एक चीज रह गई, कौन सी चीज, एनी गेसेस, जैसा आपका ऑब्जेक्ट, मतलब जिस साइज का आपका ऑब्जेक्ट था, मतलब ऑब्जेक्ट की साइज इतनी है, तो इमेज की साइज मुझे इतनी ही मिली, तो ऑब्जेक्ट की साइज से मेरे इमेज की साइज जो है वो छोटी मिली, यानी कि उसके लिए ऑप्टिक्स के अंदर एक वर्ड है, मिरर के जो हम एग्जांपल्स पढ़ते हैं उसमें एक वर्ड है, डिमिनिस्ड, क्या कहा जाता है उसे, डिमिनिस्ड, लेट मी राइट द स्पेलिंग, वेट अ सेकंड, डिमिनिस्ड, diminished. Okay, so at that point I will get, when I put my object beyond the center of curvature, I will get the diminished image, the real inverted image, and in between focus and curvature, ये तीन characteristics आपको
लिखनी होती है। समझ में आया? नाउ मैं क्या करूंगा, देखिएगा, जब भी मेरे ऑब्जेक्ट को देखना, ऑब्जेक्ट को देखना, ऑब्जेक्ट के ऊपर नजर रखना, अभी ऑब्जेक्ट कहां पे है? बियॉन्ड सेंटर ऑफ कर्वेचर। नाउ देखिएगा, नाउ माय ऑब्जेक्ट इज ऑन, किसके ऊपर मेरा ऑब्जेक्ट पड़ा है? 2F के ऊपर नहीं, C के ऊपर। किसके ऊपर? C के ऊपर। तो जब भी मैं मेरे ऑब्जेक्ट को C के ऊपर यानी कि सेंटर ऑफ कर्वेचर के ऊपर रखता हूं, तो देखो ये रिफ्लेक्टेड रे है, सॉरी ये इंसिडेंट रे है, ये उसका रिफ्लेक्टेड रे है, फर्स्ट रिफ्लेक्टेड रे। मुझे कितने चाहिए? दो। तो यहाँ पे ये दूसरा इंसिडेंट रे है, ये उसका दूसरा रिफ्लेक्टेड रे, दोनों एक दूसरे को कहाँ पे मिल रहे हैं? ये वाला और ये वाला, इस पॉइंट के ऊपर। तो एट दैट पॉइंट आई विल गेट माई इमेज। When the two reflected rays meet each other at one point, at that point you will get your image. So, on the point C, I will get my image when I put my object on center of curvature. समझ में आया? जहां पे मैंने ऑब्जेक्ट रखा वहीं पे मुझे इमेज मिली, लेकिन ऑब्जेक्ट को मुझे कहां पे रखना पड़ेगा? C के ऊपर। So at that time I will get my image on center of curvature. समझ में आया सभी को? ओके, अंडरस्टूड, दैट्स इट। तो इमेज मुझे कहां पे मिली? सेंटर ऑफ कर्वेचर के ऊपर। बड़ी मिली, छोटी मिली, तो इसमें कोई फर्क दिख रहा है क्या? ये ऑब्जेक्ट है और ये इमेज है? नो सर, देयर इज नो डिफरेंस। सो ऑब्जेक्ट जो आप रखते हो सी के ऊपर, तो तभी जो इमेज मिलेगी वो सेम साइज की मिलेगी। कैसी मिलेगी? सेम साइज की। So when I put my object on center of curvature, at that point I will get the same size image. So image ki size same. When I put my object on center of curvature, image ki position kya hogi? Sir, object bhi C ke upar hai. To image bhi C ke upar hai. Haan hai. तो इमेज कहां पे मिली? सी के ऊपर। ऑब्जेक्ट कहां पे है? सी के ऊपर। तो सी के ऊपर जब ऑब्जेक्ट रखा तो इमेज की पोजीशन भी सी के ऊपर। लेकिन सर यहां पे ऑब्जेक्ट ऐसे प्लेस्ड है और इमेज उसकी ऐसे मिली, तो इमेज सीधी मिली या उल्टी? अरे देख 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 देख, ये उल्टी इमेज मिली, मतलब इन्वर्टेड इमेज आपको मिल रही है। अंडरस्टूड? और साथ साथ में दो रेज यहां पे एक्चुअल में एक दूसरे को मिल रहे हैं, इसलिए इमेज कैसी होगी? रियल। कैसी होगी? रियल। समझ में आया सभी को? सो ये आज के दो केस हुए आज के। कैसे दो केस? तो देखो, पहले ऑब्जेक्ट को मैंने रखा सी से दूर, यानी कि ये सी है तो उससे मैंने दूर ऑब्जेक्ट को रखा, तो तभी मुझे इमेज कहाँ पे मिल रही थी? F और 2F के बीच में, ये रही इधर। समझ में आया? उसके बाद मैंने ऑब्जेक्ट को रखा C के ऊपर, कहाँ पे? C के ऊपर। तो C के ऊपर रखते ही मुझे जो इमेज मिली वो C के ऊपर ही मिली, जितना ऑब्जेक्ट की साइज थी उतनी साइज की ही मिली, और रियल एंड इन्वर्टेड मिली। अंडरस्टूड? तो आज हमने दो केस डिस्कस की। अभी थोड़ी मस्ती कर ले। देखो ये इमेज बड़ी हुई छोटी हुई, बड़ी हुई छोटी हुई, ग्रीन कलर, देखो ग्रीन कलर कह रहा हूँ, बड़ी हुई छोटी हुई, ठीक है? तो देखो नेक्स्ट लेक्चर के बारे में थोड़ी जानकारी मिल जाएगी। अगर ऑब्जेक्ट को मैंने F और 2F के बीच में रखा तो यहाँ पे मिलेगी इमेज, और सर आगे बढ़ाते गए तो ऐसा होता जाएगा। अरे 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 क्या हो रहा है? तो इसके लिए देखते रहिए, जुड़े रहिए मेरे साथ हर लेक्चर के अंदर। तो सिर्फ सर माय नेम इज, और पढ़ते रहिए, पढ़ाते रहिए, ठीक है? समझ में आए तो दूसरों को भी समझाने की कोशिश कीजिए, और ना समझ में आए तो मुझे पूछिए, ठीक है? एंजॉय द लर्निंग माय डियर स्टूडेंट्स। थैंक यू।